यूके में अच्छी भली कारें स्क्रैप में चली जाती हैं भाई, क्योंकि गाड़ी का रिपेयर का काम इतना निकल जाता है जितनी गाड़ी की कीमत नहीं होती। कार मैकेनिक अगर आप हो, आपको गाड़ी रिपेयर करनी आती है भाई, थोड़ा बहुत काम भी अगर आपको आता है, तो इंग्लैंड के अंदर तो स्पेशली आप अच्छा खासा करियर बना सकते हो भाई, और बढ़िया पैसे कमा सकते हो। अपॉइंटमेंट ले लेके भी कार मैकेनिक नहीं मिलते भाई। अगर आप भी यूके आने का सोच रहे हो और कार मैकेनिक आप हो, गाड़ी का काम आपको आता है, तो भाई यहाँ पे अच्छा खासा करियर बना सकते हो। अपॉइंटमेंट ले लेके मिलना पड़ता है कार मैकेनिक को।